अस्सलाम वालेकुम। आप पीछे व्यू देख रहे होंगे। आजकल ये इंटरनेट पे बहुत छाया हुआ है। इसको बोलते हैं अम्ब्रेला वाटर पार्क। इसका जो सही रास्ता है वो है एबटाबाद से 2.5 घंटे आगे रास्ते हैं। 2.5 घंटे के बाद 1.5 घंटा पहाड़ का नीचे रास्ता है। नेट पे जो व्यूज़ छाए हुए हैं इसमें सिर्फ मैं आपको दिखाता हूँ। डेट्स इट, आप लोग मत आएँ। सिर्फ इधर छोटे सा व्यू है, आप लोग अपना टाइम वेस्ट करेंगे। आप लोगों की गुजारिश है कश्मीर का इस साइड पे जाएं। इधर छोटा सा व्यू है, आप देखेंगे। डेट्स इट, इसे बोलते हैं अम्ब्रेला वाटर पार्क। इसके अलावा इसमें कुछ भी नहीं है। यहाँ पे फैमिलीज़ भी आ रही है। मेरी रिक्वेस्ट है फैमिलीज़ से कि यहाँ पे मत आएँ, क्योंकि कुछ लोग बच्चे गिरे हैं, ख़वातीन गिरी हैं, लेडीज़ गिरी हैं, टांग टूट गई है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि यहाँ पे छोटे बच्चे और लेडीज़ मत आएँ। थैंक यू सो मच।